हेलो गाइस, मेरी फर्स्ट वीडियो आ गई है। मतलब फर्स्ट नहीं, सेकेंड नहीं, थर्ड मेरी थर्ड वीडियो आ गई है सॉन्ग वाली। कौन सी है वो? बताइए। सो फ्रेंड्स, मेरी फर्स्ट वीडियो आ गई सॉन्ग वाली। सो फ्रेंड्स, मैं आपको एक यूट्यूबर का घर दिखाती हूँ। एक्चुअली वो घर नहीं, सो मेरी अभी आ गई है मेरी वीडियो। तो अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ, हम बने टॉयज के कलेक्शंस। सो ये तो फ्रेंड्स, कैसा लग रहा है टॉयज का कलेक्शन? ये भी फर्स्ट टॉय है। सेकेंड टॉय दिखाऊंगी फिर तो आप पागल हो जाएंगे। ये मेरी नानी ने दी है। और ये कैटरपिलर, पता नहीं कैसा है, लेकिन मुझे पता होता है कौन सी है। चलो आप ऐसे देख लो, ये है कैटरपिलर। ओके, अब जो मैं दिखाने वाली हूँ शायद वो आप देख के हैरान हो जाएंगे या पागल। आई डोंट नो एनीथिंग। सो ये है क्यूटी पाई। ये देखिए। और आपको मैं एक और दिखाती हूँ जो इसका जैसे थोड़ा सेम है। ये और ये, इसमें आपको, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि इन दोनों में से कौन से अच्छे हैं, ये वाले या ये वाली, कौन सी अच्छी फ्रेंड्स। और मैं आपको दिखाऊंगी। और सो देख रहे हैं आप कितने अच्छे अच्छे कलेक्शंस हैं मेरे टॉयज़ के। और फ्रेंड्स, आपने ब्राउन वाला देखा, वो आरशीज क्या है, मेरे फादर ने दी थी। सो मैं और दिखाती हूँ, चलो देखते हैं। सो मैं आपको नेक्स्ट दिखाती हूँ। कैसी है ये? इसमें लिखा है, ये देखिए, रुकिए मैं दिखाते हैं आपको क्या लिखा है। इसमें लिखा है आई लव यू। और ये छोटी सी बहना। तो फ्रेंड्स, एक और आपको बताती हूँ मैं, आपको कौन सा चैलेंज है आपके लिए। इन दोनों में से वो कौन सी सुन, ये या ये? मैं आपको इसको अकेले में दिखाती हूँ। इसकी सुंदरता का राज है। और मैं दिखाती हूँ आपको, चलो देखते हैं। आपको फिर नेक्स्ट दिखाती हूँ। ये छोटा सा टॉमी है मेरा भाऊ भाऊ भाऊ। ये आप जो देखिए, मैं थोड़ा सा डरावना है। तो फ्रेंड्स, देख रहे होंगे आप, इसकी रेड आईज हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ अच्छे से। देखिए, रेड आईज। और दिखाती, चलो देखते हैं। ये देखिए, ये है मेरा लास्ट टॉय। कौन सा ये? अपने फ्रेंड्स शायद से इसको पहचान ही लिया होगा कि डोनाल्ड डक है, सबसे मशहूर डिज्नी का टॉय है। ये टॉय डिज्नी का, मीन्स समझ रहे होंगे, ये डिज्नी का टॉय है। और इसका नाम आपको पता है, डोनाल्ड डक। ये डोनाल्ड है और ये डक भी है, इसके क्वैक क्वैक है, समझ गए होंगे आप। तो ये डोनाल्ड डक है। तो क्यूट सा प्यारा सा डोनाल्ड डक। और अब ख़त्म हो गए हैं। सो मैं आपको अपना सैनिटाइज़र का कलेक्शन दिखाएं। सो ये देखिए, ये भी क्वैक क्वैक, मेरी मम्मी डांटेगी। तो ये देखिए, देख लो फ्रेंड्स। सो आज का वीडियो था बस इतना ही। गुड बाय, सी यू टुमारो। ओके, सो आज की मेरी यही वीडियो थी। तो मैंने आपको 2 PM फ्राइडे को नहीं दिया, मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं था फ्राइडे को, इसलिए मैं फ्राइडे को नहीं, मुझे लग रहा है मैं सैटरडे को 6 PM लाऊंगा आपके लिए।
सॉरी टाइम चेंज्ड है। अब ऐसे हालातों में अगर टाइम चेंज हो गया, शायद से आप इसको करें कि ये थोड़ा मतलब होता है कि हम कैसे करें, तो ऑल ऑफ सडन। सो फ्रेंड्स, मैं आपको अपनी मम्मी पापा का फेस दिखाना चाहती हूँ। एक मेरी मम्मा की पुरानी फ़ोटो है, वो मैं दिखा दूँगी अभी आपको।